لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صلوات در محمد وآله. آپ حضرات سے گزارش ہے، ایک بار سورہ حمد اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کر کے مرحوم ظفر احمد ابن مظفر حسین مرحوم کی روح کو عیسیٰ علیہ ثواب کر دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِیّاکَ نَعْبُدُ وَاِیّاکَ نَسْتَعِینُ اِہْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِیمَ. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد. لم يلد یہ آیہ مبارکہ جس کی تلاوت کی گئی ہے، ارشاد حضرت حق جل وعلا ہوتا ہے کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں تفرقہ نہ ڈالو. اکثر اس بات کا ذکر کرتا رہتا ہوں میں آپ کے درمیان بھی، کئی اسلام اجتماعی مذہب ہے، اسلام معاشرتی مذہب ہے، اسلام جدائی اور فرقت کو قبول نہیں کرتا ہے. اب یہ جو حکم قرآن مجید میں ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں تفرقہ نہ ڈالو، یہ حکم کس سے ہے؟ تو پہلے مرحلے تو آپ کہہ سکتے ہیں انسانوں سے ہے، مسلمانوں سے ہے. لیکن جب آپ حبل پر جائیں گے کہ حبل کیا ہے، تب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ دنیا اختلاف کر سکتی ہے، دنیا میں گروپ بازی ہو سکتی ہے، مگر ہم اگر اپنے آپ کو شیعہ کہتے ہیں تو ہمارے اندر اختلاف نہیں ہونا چاہیے. چنانچہ وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی، ارشاد ہوتا ہے انی تارکن فیکم الثقلین. تو یہ حدیث مبارک ایک لفظ کے ساتھ نہیں ہے، مختلف الفاظ میں آئی ہے. ہو سکتا ہے پیغمبر ہی نے، چونکہ یہ کئی بار ارشاد فرمایا، تو کسی مجلس میں یہ لفظ ہے، کسی مجلس میں یہ لفظ ہے، کسی مجلس میں یہ لفظ ہے. مشہور تو یہی ہے، انی تارکن فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو وزنی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. کہیں ملے گا آپ کو انی تارکن فیکم نورین، میں تمہارے درمیان دو نور چھوڑ کے جا رہا ہوں. کہیں ملے گا آپ کو انی تارکن فیکم خلیفتین، میں تمہارے درمیان دو خلیفہ اور جانشین چھوڑ کے جا رہا ہوں. اور سب صحیح ہے،
इसलिए कि कुरान व अहले बैत वज़नी भी हैं, कुरान व अहले बैत नूर भी हैं, कुरान व अहले बैत खलीफ़ा पैगंबर भी हैं। तो वहीं पर आपको एक लफ्ज़ ये भी मिलेगा कि हज़रत ने फरमाया इन्नी तारिकुन फीकुम हबलैन, मैं तुम्हारे दरमियान दो रस्सी छोड़ के जा रहा हूँ। तो अब इस एतबार से रस्सी क्या हुई, एक का नाम है कुरान और दूसरे का नाम है अहले बैत। अब एक तो ये हो गया, इस आयत करीमा की जब तफसीर में जाएंगे आप तो आपको दिखेगा छठे इमाम, इमाम जाफर सादिक सलामुल्लाह अलैह से रिवायत है, फरमाते हैं वल्लाह नहनु हब्लुल्लाह, खुदा की कसम अल्लाह की रस्सी हम हैं। तो उस एतबार से क्या हुआ, अल्लाह की रस्सी कुरानो अहले बैत। इस हदीस से क्या जाहिर हुआ, फरमाते हैं वल्लाह नहनु हब्लुल्लाह, खुदा की कसम अल्लाह की रस्सी हम हैं। और कुरान कहता है वअतसिमु बिहब्लिल्लाह, यानी अल्लाह की रस्सी को पकड़ लो, मतलब यानी कुरान व अहले बैत से वाबस्ता हो जाओ। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब जो कुरान कहता है तफरका न डालो, इख्तलाफ न करो, झगड़ा न करो, वो मुमकिन है जनरल मुसलमानों से खिताब हो, लेकिन असल खिताब किससे है, हमसे आपसे है, शियों से है, कि जब अहले बैत के दर पर आ गए हो तो कुछ करना, तफरका मत डालना। सलावात बर मोहम्मद व आल मोहम्मद। इस तफरीके का जो नुकसान उखरवी क्या है वो तो अभी बयान कर रहा हूँ मैं रिवायात से, दुनियावी नुकसान क्या हैं। आपका भी ताल्लुक गांव ही से है, खबरें हैं, हाँ तो खबरें तो मिलती, कौन सा बड़े गांव, शाहगंज वाला, तो वहाँ का किस्सा मालूम है, प्रधानी का आपको मालूम है ना। दुनियावी नुकसान क्या है, अक्सर जगहों पर इस साल का मैं बता रहा हूँ इलेक्शन का, कि जहाँ शिया लोग खड़े थे कोई 10 वोट से हारा है, कोई 15 वोट से हारा है, कोई 5 वोट से हारा है, और जब डीप में जाइएगा हारने के असबाब में पता चलेगा 3 शिया खड़े हो गए थे, 4। हाँ, तो ये जितने नुकसान दुनियावी आपके हुए हैं वो तफरीके की बुनियाद पर हुए हैं। इत्तेफाक से इलेक्शन से 15 दिन पहले एक गाँव में चले गए, इत्मीनान नहीं लूँगा उस गाँव का, वहाँ भी ऐसे ही 3-4 लोग खड़े थे, मेंबर पर गए, हमने जो है वो बर्दाश्त और ये और वो सूरह यूसुफ पढ़ना शुरू किया उसी को टारगेट बना के। मैंने कहा भाई ये 3 लोग जो खड़े हैं हमसे कोई मतलब नहीं है, ना हम इनकी तरफ हैं, ना इनको जानते हैं ना उनको जानते हैं, लेकिन कम से कम इतना आप लोगों को तो पता होगा ना कि इन 3-4 में कौन डिज़र्व कर रहा है, कौन निकल सकता है, उसका लिहाज कर लो, उनसे मत कहो कि बैठ जाए। लेकिन वोट देने वालों तुम ये ख्याल करो, लाख तुम्हारे ख़ानदान का अगर नहीं जीत पा रहा है तो उसकी तरफ जा सकते हो। आगा इलेक्शन ख़त्म हो गया, इलेक्शन के बाद 3-4 दिन के बाद जीते हुए प्रधान का फ़ोन आया, मौली साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी मजलिस का असर हुआ, 20 वोट से जीत गया मैं। हाँ ऐसा ही कुछ, यानी अगर 10-12 लोग इधर उधर हो गए होते तो गया था मामला। तो ये तो दुनियावी नुकसानात है हमारे इख्तिलाफात का, आखिरत का क्या नुकसान है वो अब रिवायात सुनिए। सलावात बर मोहम्मद, फरमाते हैं पैगंबर अकरम से, मैं से आप जानते हैं कि उमूमन मेरी कोशिश होती है कि अपनी जेब से बातें कम कही जाएँ, अहले बैत के अकवाल ज़्यादा पहुँचाए जाएँ, इसलिए कि हमारी ज़बान में ना वो असर है ना वो दम है, लेकिन अहले बैत की ज़बान में तो है ना असर, तो हो सकता है किसी पर असर हो जाए। तो अपनी जेब से अपनी तहकीक और तहलील, अपना नज़रिया पेश करने के बजाय सीधे सीधे हदीस अइम्मा पेश करो, शायद किसी पर असर हो जाए। ये रिवायत जो मैं नकल करने जा रहा हूँ पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं इन्न शैतान ज़िब्बुल इंसान,
पैगंबर फरमाते हैं शैतान इंसानों के लिए भेड़िया है। कुरान भी जब पढ़ेंगे आप तो कुरान में आपको ये मिलेगा, इन शैतान लिल इंसान अदुव मुबीन, इंसान का खुला हुआ दुश्मन शैतान है। यहाँ पैगंबर ने फरमाया कि वो दुश्मन है, किस टाइप का दुश्मन है। फरमाते हैं इन शैतान ज़ेबुल इंसान, ज़ेब कहते हैं भेड़िया। पैगंबर फरमाते हैं शैतान इंसानों के लिए भेड़िया है। कज़ेबिल गनम, जैसे भेड़ के लिए ख़तरनाक भेड़िया है, वैसे ही इंसान के लिए ख़तरनाक कौन है, शैतान है, भेड़िया है। लेकिन ये भेड़िया जनरली आम तौर पर किन भेड़ों पर हमलावर होता है, उनको उठा के ले जाता है। गल्ला चल रहा है, एक दो भेड़ साइड हो गई है, किनारे हो गई है, तो भेड़िया जो है गल्ले पर हमला करने के बजाय जो इकलौती है बस उसको उठाता है और चला जाता है। पैगंबर ने फरमाया जैसे भेड़िया गल्ले से अलग भेड़ पर आसानी से कब्जा कर लेता है, वैसे ही वो इंसान जो जमात से अलग है उस पर ज़्यादा जल्दी उसका जादू चलता है। सलावात मुहम्मद आले मुहम्मद। लिहाजा फरमाते हैं या खुदुशात अलकासिय वन्नाहिय, भेड़िया जो है वो इकलौती भेड़ को आसानी से शिकार करता है। फ़ैयाकुम वश्याब, लिहाजा खबरदार ग्रुपबाजी से बचो, टुकड़े टुकड़े होने से बचो। वअलैकुम बिलजमा, जमात के साथ रहो। आप देखिए इसी पर आप गौर कीजिए, अब तो चलिए ये हालात हैं इंशाल्लाह जल्द ख़त्म हो जाएंगे। मसाजिद में ताकीद है काहे की, नमाजें जमात की, जमात की क्यों है। रिवायत के पहला हुक्म होता है कि पहले नंबर एक, अगर आप मस्जिद के आसपास हैं तो जमात हो या ना हो मस्जिद जाइए आप, चार लोगों से मुलाकात तो होगी। ला सलाता लिजारिल मस्जिद इल्ला फिल मस्जिद, मस्जिद के पड़ोसी की नमाज ही नहीं होगी सिवाय कहाँ के, मस्जिद के। एक ये हो गया। दो, अब आप मस्जिद आ रहे हैं, अगर जमात से होना है तो कोशिश कीजिए कि जमात से हो, उसका सवाब तौज़ुल मसाइल में लिखा है कि 10 या उससे ज़्यादा अगर हो गए नमाज जमात में तो फिर उसको फरिश्ते लिख ही नहीं सकते कि जमात का कितना सवाब है इस नमाज पढ़ने वाले का। एक शख्स है, सहाबी है, रसूल है, अंधे हैं, नाबीना है, एक दिन पैगंबर के पास आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह कभी कभी तो कुछ लड़के मिल जाते हैं, क्या नाम है आपका, तो कभी तो मोहम्मद मिर्ज़ा मिल जाते हैं, वो पकड़ा के मस्जिद पहुंचा देते हैं, कभी कभी कोई नहीं दिखता, ये चारों गायब हो जाते हैं एक साथ। तो या रसूल अल्लाह हम नहीं आ पाते, अंधे हैं, हमसे आपसे अगर कोई सवाल करेगा तो क्या जवाब देंगे। अब भाई अब क्या करोगे, मजबूरी है, जब कोई नहीं है पहुंचाने वाला, नाबीना हो। लेकिन पैगंबर ने ये नहीं कहा कि जाने तो फिर घर में पढ़ लिया करो, मजबूरी है। पैगंबर ने फरमाया कि अगर नहीं कोई मिलता है तो एक काम करो, अपने घर से मस्जिद तक रस्सा बंधवा लो, और कोई न मिले तो रस्सा पकड़ के उसकी मदद से मस्जिद तक आओ, मगर जमात से नमाज पढ़ो। अब अंदाज़ा हुआ कि इस्लाम में इज्तिमा की अहमियत क्या है। सलावात दर मुहम्मद वैफ़ैयाकुम वश्याब, खबरदार टुकड़ियों में मत बटो। वअलैकुम बिलजमा वलआम्मा वलमस्जिद, जमात के साथ रहो, पब्लिक के साथ रहो, मस्जिद में रहो। ला यज़ालु इबलीस फरहन महतजरल मुस्लिमीन, मुसलमान इबलीस उस वक्त तक बहुत खुश रहता है जब तक दो मुसलमान एक दूसरे से अलग हों। इनके यहाँ मैं नहीं जाता, इनसे मैं बोलचाल मेरी नहीं है, इनसे सलाम कलाम नहीं है, जब तक ये तपन दो मुसलमानों में आपस में है तब तक इबलीस खुश। कुरान ने कहा इबलीस तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। अक्लमंद आदमी दुश्मन को परेशान करता है या दुश्मन को खुश करता है,
तो कुरान कहता है सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा इबलीस है। पैगंबर फरमाते हैं जब तक अलग रहोगे तब तक इबलीस खुश रहेगा। हम अलग हो करके दुश्मन को खुश कर रहे हैं, ये कहाँ की शराफत है। सलावात दर मोहम्मद और कर रहे हैं। अब आइए, अब एक हदीस सुनाना, मगर उसके पहले दो चीज़ों की वजाहत बहुत ज़रूरी है, वरना मुमकिन है आदमी कहना कुछ चाहे और सुनने वाला मतलब कुछ निकाल लेता है। हमारे यहाँ प्रिंसिपल साहब थे मरहूम, खुदा गरीक रहमत करें, आप जानते होंगे, जो उधर के तकीउल हैदरी साहब क़िबला, तो वो एक जुमला कहते थे कि सामईन दो तरह के हैं, एक समझदार सामईन हैं और एक समझनाक सामईन है, ख़तरनाक के वजन पर। तो उन्होंने कहा समझदार सामईन से डर नहीं लगता, डर लगता है समझनाकों से जो अपने अंदर से मतलब निकाल लेते हैं आपकी मजलिस का। लिहाजा अकलमंदी है कि पहले कील काटा दुरुस्त कीजिए। नमाज के बारे में क्या फरमाते हैं आप? सलावात दर मोहम्मद। दो मुकदमे सुनाता हूँ पहले, तब असल हदीस सुन। नमाज के बारे में इमाम फरमाते हैं कि जिना करने वाला, छठे इमाम से रिवायत, जिना करने वाला काफिर नहीं है, जानी है। ये बताइए मोमिन गुनाह कर सकता है नहीं कर सकता? भाई मोमिन कोई मासूम थोड़ी है, कर सकता है, डंडा पड़ेगा, सजा मिलेगी, कोड़े पड़ेंगे, तौबा कर लेगा, अल्लाह करीम है, माफ़ करने वाला है, है ना। तो जब गुनाह करेगा आदमी तभी तो माफ़ करने वाले की ज़रूरत होगी। तो एक चीज़, मोमिन गुनाह कर सकता है। अभी बात आई कि कौन कौन सा गुनाह कर सकता है, कुछ गुनाह है जो मोमिन गुनाहगार होने के बावजूद नहीं कर सकता, वो आगे आएगी। तो नंबर एक, इमाम फरमाते हैं कि मोमिन वो तारिकु सलात काफिर है, ज़िना करने वाला काफिर नहीं है, गुनाहगार है, सज़ा मिलेगी, नहीं तौबा की, खुदा ने माफ़ नहीं किया तो जहन्नमी है। तो मगर नमाज न पढ़ने वाला क्या है? काफिर है। तो ये समझ में आया आपके कि कितनी अहमियत है नमाज की। ज़िनाकार गुनाहगार होने के बावजूद मोमिन है, मुसलमान है, मगर बेनमाजी काफिर है। एक दो, अस्सलात उमूदुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है। नमाज कबूल तो सब कबूल, नमाज रिजेक्ट तो सब जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। दो हो गई। एक मिसाल पैगंबर, शामियाने लगते हैं ना, हम लोगों का भी शामियाने, तो शामियाना काहे पे टिकता है? बांस। अब वो लोहे के आने लगे, बुनियाद वही उस जमाने में बांस ही था। अगर वो आप जो है वो बांस हटा लीजिए, बोलिए साहिल साहब, तो टिकेगा? पैगंबर ने फरमाया मसलु सलात का मसल उमूदिल फुस्तात, नमाज की मिसाल खैमे के बांस की तरह है। क्या मतलब हुआ? यानी जैसे शामियाना गिर जाएगा अगर बांस नहीं हुआ, वैसे ही सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे अगर नमाज नहीं हुई। ये दो चीज़ें हो गई। तीन, सलावात दर मोहम्मद आल। अस्सलातु मिराजुल मोमिन, नमाज मोमिन की मिराज है। बहुत आपका वक्त न ले तो इन तीन चार हदीसों से बेटा क्या समझ में आया कि नमाज है तो सब कुछ है, नमाज नहीं तो बोलिए कुछ नहीं है। ये एक हो गया। अब अगर कहीं आपको इस तरह की रिवायत मिल जाए कि फला काम नमाज से बढ़ के है, मानने लायक है, सलावात दर मोहम्मद, कहना नहीं मानी जा सकती। भाई नमाज से बढ़ के क्या है? मगर साहब आपके यहाँ रिवायतें हैं, आपके यहाँ रिवायतें हैं। हज, आप बोलिए हज से बढ़ के कोई इबादत है? अगर अल्लाह ने किसी को नवाजा हो, सुनिए आप,
आदमी हज कर सकता हो ना जाए हज पे मर जाए तो रिवायत कहती है इसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन मत करो। अगर किसी को अल्लाह ने नवाजा है और वाकयन वो अल्लाह के लिए हज पर जाता है तो रिवायत कहती है ऐसा गुनाहों से पाक होता है जैसे माँ के शिकम से पैदा हो रहा है। तो जो फरमा रहे हैं आप, एक जगह हज में बहुत से अरकान हैं, एक रुकन का नाम है तवाफ, खाली सवाब सुन लीजिए तवाफ का। फरमाते हैं कि मनताफल बैत उसबूअन, जो अल्लाह के घर का तवाफ करे 7 मरतबा, कुतिब लहू 6000 हसना, 6000 नेकी लिखी जाएगी। हुआ मुहयान हो 6000 सैया, 6000 बुराइयाँ मिटाई जाएंगी। वह रोफ़ लहू 6000 दरजा, 6000 दरजात तरक्की दी जाएगी। किसको? मनताफ अल बैत उसबूअन। तो जब एक रुकन तवाफ का इतना सवाब है तो पूरे हज का सवाब कितना होगा? नहीं किया है, रिवायत कहती है चाहे यहूदी हो के मरो चाहे नसरानी हो के मरो, इसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन न करो। वाकयन अल्लाह के लिए गया है ऐसा गुनाहों से पाक होगा जैसे अभी पैदा हो रहा है। हो गई ना बात? अब इससे बड़ी चीज़ तो कोई नहीं हो सकती ना, लेकिन रिवायात हैं इसके बरक्स भी। कहते हैं कि पैगंबर ने फरमाया जिसने भी मेरे इस फर्जंद की ज़ियारत की मेरे हजों में से एक हज का सवाब। उम्मुल मोमिनीन भाई एक हज फरमाया 10 हज, फरमाया 20 या रसूलल्लाह 20 हज 30, कहाँ तक पहुंचा? 70। जोर से कहो, डरोगे? कितना? 70 हज। तो एक तरफ हज के सवाब मैंने आपको सुनाए, और तवज्जो रखिए जो मैं क्या अर्ज कर रहा हूँ, एक तरफ हमने आपको हज का सवाब सुनाया, दूसरी तरफ ज़ियारत इमाम हुसैन का। हज पर जाने में कितना खर्चा है? 5 लाख मसलन। इमाम हुसैन की ज़ियारत में कितना खर्चा है? 1 लाख मसलन। हज पे जाएंगे नंबर एक 5 लाख खर्च होगा, हज करेंगे एक ही हज का सवाब तो मिलेगा। एक बात, नंबर एक एक हज का सवाब मिलेगा, नंबर दो 5 लाख रुपए मिलेंगे, 5 लाख रुपए लगाएंगे। अगर इधर चले गए तो 4 लाख भी बच रहा है और 69 हज का सवाब एक्स्ट्रा है। बल्कि मे बी के 70 का 70 हो, वहाँ तो 50 शर्तें हैं, ज़रा सा चूक हुई वो एक हज का सवाब भी चला गया। तो अब हम वसी हसन साहब ठहरे 4 लाख, मैंने कहा यार 4 लाख भी बच जाएगा और 70 हज का सवाब भी मिलेगा, छोड़ो क्या करेंगे हज करके, चलो करबला चलते हैं। सलावत बर मोहम्मद आले, ये हो गई बात, यहाँ एक चीज़ हो गई ना। अब आइए अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह, अभी माह मुबारक रमज़ान गुजरा है, हो सकता है कि सुना हो आपने मौला की शहादत के अय्याम में अमीरुल मोमिनीन की वसीयत पढ़ी गई हो या सुना हो, नहीं भी जहन में है तो शिया आज़ादारी लाइव, शिया आज़ादारी करके फैज़ाबाद का बच्चों का चैनल है, उसमें उस सुबह शहादत मौला 21 रमज़ान को लाइव हुई है या वो उसी में से किसी में आए, मैंने पढ़ा पूरा वसीयतनामा इमाम का 40 मिनट का। जब आप अमीरुल मोमिनीन का वसीयतनामा पढ़ेंगे तो जहां मौला ने सारी वसीयतें की हैं, जानते हैं उसमें एक वसीयत क्या है? खबरदार, तुम लोगों के होते हुए खाने खुदा खाली ना होने पाए। अल्लाह अल्लाह फी बैत रब्बिकुम, कुछ इस मफहूम का जुमला है। खबरदार, होशियार रहना खाने काबा से, तुम्हारे होते हुए काबा खाली ना होने पाए। तो हम तो चालाकी कर रहे थे,
कि 4 लाख भी बचेगा 69 हज का एक्स्ट्रा सवाब मिलेगा। अब उधर मौला की वसीयत, खबरदार हज छोड़ना मत, अब क्या करें? फंस गया ना केस, अपनी चालाकी दिखलाएं या मौला की वसीयत पर अमल करें? इसका जवाब यह है कि देखिए, जितने भी वो चाहे ज़ियारत का सवाब हो या और भी सदकात का, इनका उनका, आपको बहुत सी रिवायतें इस तरह की मिल जाएंगी जहां आपको ये मिलेगा कि नमाज से अफजल है, रोज़े से अफजल है, सदक़े से अफजल है, हज से अफजल है, इस तरह की बहुत सी रिवायतें मिल जाएंगी। तो क्या करें इसका? फिर उसका जवाब यह है कि ये जो अफजल कहा जाता है वो वाजिब के मुकाबले में नहीं कहा जाता है। मसलन हज के इतने फजाइल हैं, ज़ियारत इमाम हुसैन के इतने फजाइल हैं, लेकिन ये जो फजीलत बयान की गई है वाजिब छोड़ के करबला जाने की बात नहीं है। जब तक आप वाजिब अदा नहीं कर लेंगे आपका ये मुस्तहब भी कबूल नहीं होगा। सलवात दर मोहम्मद, मैं आपको मिसाल दे दूं, ये जहन में रहे, वाजिब यानी ड्यूटी, मुस्तहब यानी ओवर टाइम। आमदनी किस में ज्यादा है, ड्यूटी में कि ओवर टाइम में? वसी हसन साहब किसी कारखाने में काम करते थे, उनको साहब जो तगड़ा ऑर्डर मिल गया 50 लाख मास्क बनवाना है, अब कंपनी क्या करे साहब, 15 दिन में देना है। कंपनी ने एक सर्कुलर जारी किया कि जो भी जो है वो ओवर टाइम करेगा उसको 1000 रुपया घंटा दिया जाएगा। ड्यूटी आवर्स क्या है, 9 बजे जाते हैं शाम 6 बजे तक, है ना, तो कितना, 6 घंटा, 8 घंटा, 9, 8, 17, 9, 9, 18, 9 घंटा काम कर रहे हैं। 9 घंटा काम करने के बाद तनख्वाह कितनी है वसी साहब की, 30,000 रुपये, तो रोज़ाना कितना मिला, 1,000, 9 घंटे का कितना मिल रहा है, 1,000। कंपनी ने कहा ओवर टाइम करोगे 1,000 रुपये घंटा देंगे, वसी हसन साहब 4 लाख ठहरे, उन्होंने कहा 9 घंटा झेलने का फ़ायदा क्या है, हम 5 बजे के बाद जाएंगे 2 घंटा करेंगे 2,000 मिलेगा, 60,000 हो जाएगा। जाते रहे करते रहे, अब जब पहली तारीख को पहुंचे तनख्वाह के लिए, खुश कि ये सब बेवकूफ़ है, 9-9 घंटा काम करके 30 मारते हैं, मैं तो जो है वो 2 घंटा करके 60 लूँगा। वहाँ पहुँचे, क्लर्क ने कहा साहब इस साल तो आपकी तनख्वाह 0, आप आ ही नहीं। अरे यार मैंने ओवर टाइम किया 2 घंटा, उसका तो दो, क्या जवाब होगा? का ओवर टाइम उसी वक्त मिलेगा जब ड्यूटी कर लोगे। यही जवाब यहाँ है, मुस्तहब का सवाब उसी वक्त मिलेगा जब वाजिब अदा कर लोगे। समझ गए आप, हज छोड़ के वाजिब जाइएगा तो ना इमाम हुसैन को अच्छा लगेगा ना अल्लाह को अच्छा लगेगा। हाँ वाजिब कर चुके हो, अब तुम्हारे ऊपर वाजिब नहीं है, बजाय हज के करबला जाओगे 70 हज का सवाब मिलेगा। सलवात दर मोहम्मद, मगर वाजिब नहीं छोड़ सकते। यही हाल है, तो यही हाल तो नमाज का भी है ना। नमाज भी दो तरह की है, एक नमाज है वाजिब और एक नमाज है वाजिब कितनी है, 70 रकतें। कभी कधार सूरज ग्रहण लग गया, चांद ग्रहण लग गया, तो वो मेन क्या है, कितनी रकतें हैं? वाजिब नमाजें ज्यादा है कि मुस्तहब भी आए? मुस्तहब ज्यादा है, वाजिब तो कुल 70 है, और मुस्तहब मिला के कितना होता है, 51। 51 से 17 माइनस करो कितना बचा बेटा, है 31, 10, 41 नहीं और होगा, बोलिए भाई 34, 7, 4, 11 वो जोड़ नहीं रहे, 34 डबल है। 17 जो है वाजिब है, मुस्तहब कितनी है, 34 डबल है। अब अगर रिवा, मैंने बात कहाँ से चली थी कि नमाज का इतना मर्तबा है, जानी काफिर नहीं है मगर तारिकु सलात काफिर है। हमने फिर पूछा कि क्या कोई चीज़ दुनिया में ऐसी भी हो सकती है जो नमाज से बढ़ के हो, तो
तो अकल कहती है नहीं। लेकिन नमाज की दो किस्में हैं, एक वाजिब और एक मुस्तहब। वाजिब किसी कीमत पर आप नहीं छोड़ सकते। अब बची जो मुस्तहबी नमाजें, कम से कम 34 रकत। एक अमल ऐसा है कि आप ये नमाज छोड़ दीजिए मगर ये काम कीजिए, वो क्या है? सलावत बर मोहम्मद। अब समझ में आ गया ना? फरमाते इस्लाहु ज़ातिल बैन अफ़ज़लु मिन आमते सलाते व सौम। दो लोगों के दरमियान मुसालहत करवाना ये नमाज से अफजल है, रोजे से अफजल है। सलावत दर मोहम्मद, मगर वाजिब नहीं छूट सकती। ये जहन में रहे, वाजिब का किसी का मुकाबला नहीं है। वहां झगड़ा हो रहा है, मत पढ़ो तुम नाफिले असर, जल्दी जल्दी जोरा से पढ़ के भागो, मुसालहत करवाओ। इस नाफले असर से अफजल है दो लोगों में, तो जो फरमाया आपने मुसालहत करवा देना। आइए, अच्छा अब जो केस गड़बड़, जानते हैं कहाँ से होता है? झगड़ा हो गया, कभी कभी एहसास भी होता है कि गलती हमारी है। कभी कभी एहसास होता है, किसी से कहें या ना कहें, मगर अकेले में ये अंदाज़ा होता है कि मैंने मौलाना ज़हीर साहब के साथ बदसलूकी की है, बदतमीज़ी की है। तो चाहिए ना कि भाई गलती हो गई यार, आई एम वेरी सॉरी, मगर ए यार ये जो है वो हमने 90 में वसीका पढ़ाना शुरू किया, 96 में इनका इतने बड़े से एडमिशन हुआ था, मैं चल के बड़ा होकर के इनसे माफ़ी मांगूँ। ज़्यादा केस ख़राब यहाँ से होता है, समझ गए ना? लेकिन अहले बैत क्या है कि तुमको समझाते हैं, छोड़ो ये वक्ती है छोटे बड़े की बात। अब सुनिए आप रिवायत, छोटा बड़ा मत देखो, छोटा भी है गलती तुम्हारी है, आगे नहीं भी गलती है। आप ये बताइए, इमाम से गलती हो सकती है? बोलिए, आए इमाम मासूम होता है ना। इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फर्जंद थे कोई और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, तो वो इमाम का रिश्ता तो अपना जगह अलग है, लेकिन एक रिश्ता चचेरे भाई का भी तो है ना, सगे चचेरे भाई, और हो गई तो इमाम तो गलत नहीं बोलेंगे ना, इमाम कुछ कहेंगे। लेकिन वो जो थे उनको पता नहीं कि है ना भाई, तो उन्होंने आकर के जो कुछ इमाम को कहना तक कहना शुरू किया, और उसके बाद जो है वो कह वह के चले गए। मौला इमाम सज्जाद ने फिर कुछ देर के बाद अपने असाद का, चलो भाई इनका जवाब दे दिया जाए, यही जुमला है, चलिए इनका जवाब दे दिया जाए। अब लोगों ने कहा देखे यार आज इमाम मूड में है जवाब देने के, इमाम हो करके देखे इमाम क्या जवाब देते हैं। पब्लिक साथ आ गई, इमाम ने आके अपने चचेरे भाई का दरवाज़ा खटखटाया, वो निकले तो अभी तो कह के आए थे तो इनको भी नहीं ये एहसास कि पता नहीं क्यों आए। जी कहिए। कब ही वो मैं इसलिए आया हूँ तुमसे ये कहने के लिए कि जो बातें तुमने कही अगर वो हमारे अंदर हैं तो अल्लाह मुझको माफ़ करे, और अगर वो हमारे अंदर नहीं हैं, तुमने यूं ही कह दिया है तो अल्लाह तुमको माफ़ करे। इमाम से बड़ा कोई है? अच्छा बहरा लोग था वक्ती, मासूम तो है नहीं, कुछ दो चार जुमले कह दिए होंगे, मगर इमाम की औलाद तहारत तो है ना खून की, दौड़े कहने के नहीं आगा हमने जो कहा हम गलत थे, हमने गड़बड़, आपके अंदर भला यह है वो। तो जब इमाम हो करके बगैर गलती के वो जा सकते हैं चचेरे भाई के यहाँ, तो हमारी आपकी औकात क्या है? सलावत दर गौर कर रहे हैं। उसका सवाब क्या होगा ये सुनिए आप, उसका सवाब सुनिए अगर कोई पहल कर दे। फरमाते हैं अय्युमा मुस्लिम, मियां बीवी में झगड़ा होता है, अभी कल की बात है, सऊदीया में था लड़का, वहां से व्हाट्सएप पे चल रही थी कुछ चीजें जो है वो इधर लड़की ने बताई थी, तो हमने कहा अच्छा ये बताओ, अच्छा ये बताओ। सब बात तो सही है, गलती तो है हमारी, तो हमने कहा जब मान रहे हो गलती है तो एक फ़ोन कर लो ना, कह दो साहब गलती हो गई, तो वो जो चीज़ रोकती है क्या है? हाँ,
है ना, उसी अना को यह हदीस तोड़ रही है, सलवात दर मोहम्मद, उसी अना को। वाकई खुदा कितना करीम है अहले भाई। एक हिंदी में लफ्ज बोला जाता है, पता नहीं जो है वो आपको आती है हिंदी नहीं आती, लखनऊ के लोगों की जबान बड़ी सुस्ता है। अब ये तो आप लोगों का बड़प्पन है, हम जैसे देहातियों को बुला लेते हैं, समझ गए, हमारी जबान कोई बहुत अच्छी तो नहीं है। देहाती में वो हिंदी में एक लफ्ज बोला जाता परलोभन, परलोभन समझते हैं ना। हाँ, अल्लाह को इतना अपने बंदों से लगाव है ना, क्या फायदा हमारा है, उसके बावजूद वो प्रलोभन देता है कि इसी लालच की बुनियाद पर सुधर जाओ। भाई ये करम है उस अल्लाह का, सलावत दर मोहम्मद। चुनांचे फरमाते हैं कि अय्युमा मुस्लिमैन तहाजरा फमकथा सलासन, अगर दो मुसलमान आपस में झगड़ा हो जाए, फम्मा कैसा सलासन, और तीन दिन हो जाए, आना जाना बंद, बोल चाल बंद, ताल्लुकात ख़त्म, फ़अय्युहुमा सबका एला कलामे, जो भी अना तोड़ के पहल करेगा बात करने में, फरमाते कान साबिक़ु इलल जन्नत यौमल हिसाब, तो जो यहाँ पहल करेगा बोल चाल में, कल को क़यामत में जन्नत में उसको पहले भेजा जाएगा कि आप तो अना में रहे, इसने अना तोड़ के पहले बोल चाल की ना, तुम पहले जन्नत में जाओ। यह है प्रलोभन दे रहा है खुदा जन्नत का कि तुमको पहले जन्नत में भेजेंगे, भाई आपस में ताल्लुका सही करो, सलावत दर मोहम्मद। अला अखबिरकुम बिअफ़ज़ल मिन दरजत अस्सियाम वस्सदक़ वस्सलात, वहाँ रोज़े की वो नमाज की बात थी ना, यहाँ तीनों चीज़ें हैं, नमाज पर बात हो गई, रोज़े के बारे में क्या फरमाते हैं आप। हदीस कहती है सौम जन्नतुन मिनन्नार, रोज़ा जहन्नम की ढाल है, सिपर है। जन्नत में एक दरवाज़ा जिसका नाम है रैयान, उस गेट से कोई एंट्री नहीं ले सकता सिवाय रोज़ेदारों के, सबके लिए नहीं है। सदका इरशाद होता है सदका तो तरुद्दुल बला, सदका बलाओं को रद्द करता है। असदका तो दवा और सबईन दा, सदका 70 बीमारियों का इलाज है। तो हो गया ना, नमाज की अजमत सुन ली आपने, रोज़े की और सदक़े की। अब हजरत फरमाते अला उख़बिरुकुम बिअफ़ज़ल मिन दरजत अस्सियाम वस्सदक़े वस्सला, पैगंबर ने फरमाया बताऊँ तुमको कोई ऐसा अमल जो नमाज से बढ़ के है, सदक़े से बढ़ के है, रोज़े से बढ़ के है। कालू बला या रसूल अल्लाह, लोगों ने कहा जी या रसूल अल्लाह फरमाइए। काला सलाहु दातिल बैन, दो लोगों के दरमियान मुसालहत करवा देना सदक़े से बढ़ के है, मुस्तहब्बी नमाज और रोज़े से बढ़ के है, सलावत दर मोहम्मद। व फसादु दातिल बैन हियल हालिका, और दो लोगों के दरमियान पैदा कर देना इससे ज़्यादा बर्बाद करने वाली कोई चीज़ नहीं है। फरमाते हैं फत्तकुल्लाह अय्युहन्नास व अस्लिहु ज़ात बैनकुम, ए लोगो तक्वा इख्तियार करो और एक दूसरे से मुसालहत करो। ये जानते हैं अक्सर हम लोगों के यहाँ जो मिजाज बन गया, यार उनका ज़ाती मामला हमसे क्या मतलब। दीन कहता है कि अगर आप मुसलमान हैं तो सब एक दूसरे से मरबूत हैं, ये कह के नहीं बच सकते कि हमसे क्या मतलब, उनका पर्सनल मैटर है हमसे क्या। फरमाते मन असबहा वलम यहतम बे उमूरिल मुस्लिमीन फलैसा बे मुस्लिम, जो सुबह करे इस आलम में कि मुसलमानों के मसाइल से उसको दिलचस्पी ना हो, वो मुसलमान नहीं है। काबा पहन के थोड़ी कोई मुसलमान होगा।
अमामा लगा के थोड़ी कोई मुसल, जब तक दिलचस्पी ना हो कौम के मसाइल में सलवा दरवा, और वो दिलचस्पी क्या है समेट के रखिए। पांचवें इमाम ने दुआ की है, आप सुनिए आप इमाम की ख्वाहिश क्या है। इन शैतान योगरी बैनल मोमिनीन, इमाम फरमाते हैं कि शैतान मोमिनों के दरमियान फसाद बर्पा करता है, लड़ाता है। फरहमल्लाहुम रअन अल्लफ बैन वलीयैन लना, पांचवें इमाम दुआ कर रहे हैं अल्लाह रहमत नाजिल करे उस इंसान पर जो हमारे दो चाहने वालों को एक कर दे। इमाम की ख्वाहिश यह है, या माशर अल मोमिनीन, ए मोमिनो तअल्लफु व तआतफु उल्फत, एक दूसरे से प्यार रखो। ला यहिल्लु लिल मुस्लिम, 15 मिनट, अन यहजुरा अखा फौक सलास, फरमाते हैं मुसलमान के लिए हलाल नहीं है, दुरुस्त नहीं है, जायज़ नहीं है कि 3 दिन से ज़्यादा किसी से ताल्लुकात बिगाड़ के रखें। ला तबागदू वला तहासदू, एक दूसरे से बोग्ज़ मत रखो, एक दूसरे से हसद मत करो। वकूनू इबाद अल्लाह इख्वाना, अल्लाह के बंदे बन जाओ, एक दूसरे से भाई की तरह रहो। वला यहिल्लु लिमुस्लिमिन अन यहजुरा अखा फौक सलास लियाल, मोमिन के लिए जायज़ नहीं है कि 3 रातों से ज़्यादा एक दूसरे से ताल्लुकात ख़राब हो, बोलचाल बंद हो। तो ये तो हल्के में है। अब 3 दिन गुज़र गया, 3 रातें गुज़र गईं, अब क्या होगा? का अब टाइट हदीस सुनिए आप, सलवात दर मोहम्मद फरमाते मन हजरा अखाहु फौक सलास, जो अपने भाई से 3 दिन से ज़्यादा ताल्लुकात रख ख़राब कर ले, फहुआ फिन्नार, अभी तक तो हल्का था ना, 3 दिन मुनासिब नहीं है, हलाल नहीं है, जा अब क्या है, 3 दिन के ऊपर चले गए, अगर फरमाते फहुआ फिन्नार, ताल्लुकात ख़राब रखने वाला कौन है, जहन्नमी है। इल्ला यतदारकहुल्लाह बिकरामते, मगर ये कोई दूसरा अमल बहुत तगड़ा हो जिसकी वजह से इसको जो है वो माफ़ किया जा सके, वो एक अलग मैटर है, वरना 3 दिन से ज़्यादा अगर अपने भाई से ताल्लुकात ख़राब किए, फहुआ फिन बोलिए नार, जहन्नमी है। ला यफ्तरिकु रजुलान अलल हिजरान, लड़ कर के आइंदा हमसे बात मत कीजिएगा, आप समझ में आया आपके, हमारी तरफ दिखाई मत दीजिएगा, लड़ कर के निकले। फरमाते हैं जैसे ही 2 लोग लड़ के अलग होते हैं तो एक आदमी तो कन्फर्म है कि उस पर अल्लाह की लानत है, ये एक आदमी कन्फर्म है कि अल्लाह की लानत है, क्यों? इसलिए हो सकता है सामने वाले गलती ना हो, भाई जनाबे यूसुफ़ के भाइयों से हुआ ना, कुएं तक में डाल दिया, बेच लिया, यूसुफ़ की कोई गलती थी? तब जनाब यूसुफ को थोड़ी सज़ा मिलेगी, लिहाजा एक तरफ को तो कन्फर्म है कि लानत है। फिर फरमाते व रुब्बम इस्तहक़ ज़ालिक किला होमा, लेकिन वसी हसन साहब से नहीं बर्दाश्त हुआ, वो भी जैसे को तैसे पे उतर आए, तो हदीस कहती है कि अब दोनों लानती हो गए। सलावात दर मोहम्मद व आले मोहम्मद, ये हो गई बात। बस आखिरी बात, एक शख्स पैगम्बर के पास आया, कहने लगा या रसूल अल्लाह अना ला उसल्ली, मैं नमाज नहीं पढ़ता, व अना अज़नी, मैं ज़िनाकार भी हूँ, व अना अकज़िब, मैं झूठ भी बोलता हूँ, एक छोड़ दूँगा जो भी कह दीजिए। तो हम लोग क्या कहते, इतनी फजीलत नमाज की, बच जाओ भैया नमाज पढ़ो। दीन कहता यार तबलीग करने के लिए भी अक्ल चाहिए, नमाज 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 के जो साइड में क्या, वो तो देखो, हम होते क्या कि जाओ नमाज पढ़ो, अस्सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, लेकिन पैगंबर ने क्या कहा, कहा ठीक है जाइए, पक्का कहाँ सा पक्का, एक चीज छोड़ दो, कहा जाओ झूठ मत बोल रहा, नमाज की बात ही नहीं की, ज़िना इतना बड़ा गुना नहीं का, खबरदार ये जुर्म मत करना, चले गए। अब नमाज का टाइम आया,
दिन नहीं जा, छोड़ो यार, कल से शुरू करेंगे। है ना, सुना है आपको, वक्त नहीं है। एक जुमला बहुत कहता हूँ, शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ने हमको आपको ऐसे घर में पैदा कर दिया, अहले बैत मिल गए। समझ गया, अहले बैत से बढ़िया आपको कहीं नहीं मिलेगा अल्लाह से बात करने का सलीका। अभी माह मुबारक रमज़ान गुजरा है ना, हो सकता है इसमें कुछ लोगों ने पढ़ा हो दुआए सहर अबू हमज़े सोमाली की, उसमें इतना बढ़िया लिखा, घर जाकर मुझको पूरा याद भी नहीं है। साल में दो चार बार तो पढ़ता है आदमी, तो कहाँ से याद रहेगा। लेकिन उसमें एक फिक्रा ये है, क्या बहुत कुछ है। मसलन उसी दुआ में है, बाप के ईसा अलैहि सवाब की मैली ये भी सुन लीजिए, उसी दुआ में है। इमाम फरमाते हैं, इज़्ज़े हिमा बिल एहसान एहसाना व बिस सय्यात गुफराना, पालने वाले मेरे माँ बाप, अगर अच्छा किया है तो अच्छा कर, बुरा किया है तो माफ़ कर दे, मेरे माँ बाप हैं। ये दुआ के ज़रिए उसी में ये है। इमाम फरमाते हैं, और ज़ाहिर होता है कि इमाम मासूम है, इनसे ज़्यादा दिल किसका नमाज में लगेगा। ये गोया हमको सिखा रहे हैं ना, इलाही कुल्लमा कुल्तु कद तहय्यअतु व तअब्बअतु व कुमतु लिस्सलात अल्क़ैत अलैया नुआसा, पालने वाले जितना मैं डिसाइड करता हूँ कि अब सुधर गया हूँ, अब ठीक हूँ, आज के बाद से नमाज नहीं छूटेगी, आज के बाद से बिल्कुल, जब टाइम आता है अल्क़ैत अलैया नुआसा, तू मेरे ऊपर सुस्ती डाल देता है। अल्लाह वो कह रहे हैं क्यों। अब इमाम ने वजूहत, शायद तुझको मेरी आवाज़ अच्छी नहीं लगती, शायद तूने मुझको उलमा से दूर पाया इसलिए अपने से दूर कर दिया, शायद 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 शायद। बढ़िया, बड़े गज़ब की दुआ है, दुआ अबू हमज़े सोमाली है ना। तो नमाज का इतना, तो अब नमाज का वक्त आया, सुस्ती आ गई, छोड़ो यार इंशाल्लाह कल से। तब तक याद आया रसूलुल्लाह से क्या वादा करके आए हैं, यार अगर रसूलुल्लाह ने पूछ लिया नमाज पढ़ी कि नहीं, अगर कह दिया नहीं तो वायदा के खिलाफी की, तो डंडे पड़ेंगे, और अगर झूठ बोले हाँ तो वायदे के खिलाफी की है, चलो यार पढ़ी लो। अल्लाहु अकबर, फिर उस गुनाह कर मंजिल आई, इरादा किया, होश आया, पैगंबर से वायदा किया झूठ नहीं बोलेंगे, अगर रसूलुल्लाह ने पूछ लिया तो हाँ कहता हूँ तो कोड़ा पड़ेगा, गुनाह तो है ना, गुनाह कबीरा है, और अगर जो है वो कहता हूँ नहीं तो झूठ बोल रहा हूँ, वायदे खिलाफ वर्जी है, वो भी छूट गया। आता कहता यार रसूल अल्लाह ऐसी चीज़ छुड़वाई आपने, सब सही हो गया। गौर कर रहा, झूठ यह है। चुनांचे एक शख्स आया पैगंबर की बारगाह में, कहता यार रसूल अल्लाह अल मोमिनो यज़नी, मोमिन ज़िना कर सकता है। हज़रत ने कहा कद यकून ज़ालिक, मुमकिन है। अल मोमिनो यसरिक, मोमिन चोरी कर सकता है। मैं आपको दिखला दूँ, किताब बिलाजा रखे हुए हैं, यहाँ ये रिवायत है जो सुनाने जा रहा हूँ, सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। समझ गया, या रसूल अल्लाह अल मोमिनो यसरिक, मोमिन चोरी कर सकता है। फरमाया बिल्कुल मुमकिन है। फिर कहता या रसूल अल्लाह अल मोमिनो यकज़िब, मोमिन झूठ बोल सकता है। कल अल्लाह, पैगंबर का ना, मोमिन झूठ नहीं बोल सकता। तो हम लोग तो चोरी को बड़ा गुनाह समझते हैं ना, झूठ तो दस बोलते हैं दिन भर में, ज़िना को बड़ा गुनाह समझते हैं ना। वसी हसन साहब फैज़ाबाद से चले, और वो साहब जो है वो बग़ैर टिकट लिए बैठ गए ट्रेन पर, यहाँ मजलिस थी उसके आग बाद कोई ट्रेन नहीं थी, दौड़ते हुए चढ़ गए। अब टीटी आया टिकट, तो वसी हसन साहब अगर ये सही सही कह देते हैं कि नहीं लिया टिकट साहब, बैठ गया मैं ऐसे ही, तो प्लांटी के साथ लेगा तो कुछ गड़ना, और क्या बताएं साहब हमारे बहुत बहुत करीबी हैं बेचारे, अभी इत्तला मिली वो फलां साहब का इंतकाल हो गया, और वो दौड़े दौड़े आए साहब, छूट रही थी साहब, कूद के बैठ गए साहब, ये जो है वो, और इत्तेफाक से पर्स भी नहीं रखा साहब, और ये वो बेचारा रहम दिल था, उसने कहा चलो लखनऊ तक की तो बात है। उसके बाद निकले चले आए, लोगों ने पूछा हुजूर कैसे, अरे हमने कहा आज तो फंस गए थे, मगर अरे वजी साहब वाकई क्या अकल है अल्लाह ने आपको दी है,
बजाय इसके कि कोई ये कहे कि आप मोमिन नहीं रह गए मौलाना साहब, आपके पीछे नमाज जायज नहीं है, आप क्या कहेंगे? अरे आप वजीर साहब, क्या अल्लाह ने जो है वो दिमाग दिया, और फिर टीटी को चरा के आ गए, है ना? कोई हमको कुछ नहीं कहेगा। लेकिन अगर वसी हसन साहब चोरी करते हुए पकड़े गए, किसी का मोबाइल जेब में रख लिया है और उसके बाद घंटी बजा दी उसने, आप नहीं किया बज, अरे अरे भाई वो इत्तेफाकन शायद मैंने अपना समझ के रख लिया, लेकिन हंगामा, अरे यार वो मजलिस पढ़वाने के लायक है? अबे झूठ, चोरी, चोर आदमी है, जबकि वाकई चोरी नहीं की, वो अपना समझ के रख लिया था शायद, तब भी हंगामा होगा कि नहीं होगा? तो जो हल्का गुनाह उसको भारी समझते हैं हम लोग, जो भारी है उसको, तो पैगंबर से उसने कहा साहब मोमिन से ना, कहा हो सकता है चोरी हो सकता है, झूठ का ना, तो उसको, वो भी तो हमारे जैसे लोग थे आए, तो उसको जब ताज्जुब हुआ तो पैगंबर को लगा जैसे कि इनको बेटा को अजीब लग रहा है साहब, झूठ इतनी हल्की चीज वो मोमिन नहीं बोल सकता, इतना बड़ा बड़ा गुनाह कर सकता है? पैगंबर ने कहा भैया कुरान कह रहा, मैं थोड़ी कह रहा, कुरान की आयत है इन्नमा यफ्तरि अल-कज़िब अल्लज़ीना ला युमिनून, झूठ वो लोग बोलते हैं जो मोमिन नहीं होते, ये कुरान की आयत है। अब इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है ना, तो झूठ बोलने के बाद शियात ईमान दीन सब झूठ के बाद चला जाता है ना, तो अब आप बताइए हर गुनाह से बड़ा गुनाह झूठ हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल समझ में आ गई। क्या आप सोच सकते हैं कि झूठ बोलना जायज़ की बात नहीं है, बेहतर हो सच बोलने के मुकाबले में? इसी में भी जो मैंने आपको दिखलाया, रिवायत कहती है कि तीन जगहें ऐसी हैं जहाँ युहसिनुल कज़्ब, जायज़ नहीं, झूठ बोलना बढ़िया बात है, सलावत दरबार मोहम्मद फरमाते हैं। क्या तीन जगहें ऐसी हैं जहाँ झूठ बोलना जायज़ नहीं, अच्छा है सच के मुकाबले में, मत बोलो सच, झूठ बोलो। तीसरी जगह क्या है? का अगर दो लोगों के दरमियान सुलह हो सकती है तुम्हारे झूठ बोलने से, तो मत बोलो सच, झूठ बोल करके इनको एक करवाओ, सलावत मोहम्मद। मौलाना ज़हीर साहब, ज़हीरी नाम है ना, समझ गए आप? तो इन्हीं के यहाँ शरफ हासिल हुआ इस वक्त चाय वाय पीने का, तो वो हम बैठ के गए थे मोहसिन साहब की स्कूटर से, तो इन्होंने देखा जब ये पहले चले आए तो कुछ रहा होगा इनके बीच, कह ले ये बताइए मोहसिन साहब क्या बैठे थे हम ना, ये कुछ कह तो नहीं रहे थे? वाकई कह रहे थे? अरे यार ये मौलाना कहने लायक हैं ये हरकतें, भाई माजरत जब मिसाल, ये मौलाना कहने के ला, अगर मैं सच बोल दूं तो जो परसों झगड़ा हुआ था उसमें और इजाफा होगा कि नहीं होगा? दीन कहता है भैया सच बोलना अच्छी बात है, मगर ये कब कहा गया कि जरूर सच बोलिए? हमने कहा हाँ, आपका जिक्र हुआ रास्ते में जो है, वो बेचारे कह रहे थे कि इतने बड़े मोमिन आदमी, पता नहीं हमें क्या हो गया था उस दिन, बिला वजह हमारी जो है जबान से कहा जुमले निकल गए इतने शरीफ आए। अरे मैंने उनको कहा था भाई, मैंने कहा मगर वो तो यूं कह रहे थे सरासर झूठ बोल रहा हूँ नहीं बोल रहा हूँ, और वो बेचारों हमने कुछ ऐसी हरकत की जिन पर उनको गुस्सा आ गया ये वो। अच्छा, ये वहाँ से उठे आ गए दुकान पर, मोहसिन भाई आई एम वेरी सॉरी, ये ताल्लुकात जो दोनों के बहाल हुए सच की बुनियाद पर कि झूठ की बुनियाद पर? दीन कहता है ये झूठ बेहतर है उस सच से जो समाज में फितना बरपा करते, सलावत दर मोहम्मद। आपने कहाँ तालीम हासिल की ज़हीर भाई? तंजीम, तो वहां तो नया कोर्स चलता है, वहां नहीं पढ़ाया गया होगा आपको गुलिस्तान, नहीं ना? हम लोग मदरसे नाज़मिया के हैं, पुराने कोर्स के लोग, तो वहाँ पुरानी बूढ़ी बूढ़ी किताबें पढ़ाई जाती थी, अब भी पढ़ाई जाती हैं, समझ गया? मेन जुमला उन किताबों में, किताब का नाम है गुलिस्तां, है ना, आप बुजुर्गों ने सुना होगा, गुलिस्तां में एक किस्सा है, सलवात पढ़िए सुनाता हूँ बस तमाम। गुलिस्तां में एक दास्तान, एक बादशाह ने एक कैदी को मारने का हुक्म दे दिया, फांसी पर चढ़ा दो,
अच्छा जब आदमी को यकीन है साहिल साहब कि अब तो गए, तो दिल की भड़ास ही निकाल लें, उसको जो मुंह में आया बादशाह को उल्टा पलटा बका। बादशाह समझदार था, उसने क्या कह रहा है। एक वजीर जो शरीफ था कहने लगा बादशाह सलामत की हयात की दुआ कर रहा है, झूठ है कि नहीं है। दूसरे वजीर जो उससे जरा बनती नहीं थी वो कहने लगे हम जैसे वज़रा के लिए मुनासिब नहीं है कि बादशाह सलामत के सामने सच के अलावा कुछ और कहा जाए। ये बादशाह सलामत को गालियां दे रहा था और ये उल्टा कह रहे हैं कि दुआए हयात कर रहा है। बादशाह वो तो पहले सुने हुए था, वो तो बड़प्पन था कि अवॉइड कर रहा था, कोई कुछ और बता दे छोड़ दे इसको। तो बादशाह ने कहा कि सुनिए, उनका झूठ एक आदमी की जिंदगी बचा सकता था, आपका सच इसको मौत के दहाने पे ले जा सकता था, तो वो झूठ बेहतर है आपके सच से। इसी पर शेख सादी ने शेर कहा, दुरूगे मसलहत आमेज बे विरासती ये फितना अंगेज, मसलहत वाला झूठ बेहतर है उस सच्चाई से जो इंसान के अंदर फितना पैदा कर दे समाज के अंदर। बस मजलिस का वक्त तमाम हो गया, दो जुमले मसाइब के और ख़त्म दुआ। इमामों की ख्वाहिश है कि हमारे शिया मिल के रहें। अभी वो रिवायत सुनाई ना, क्या फरमाया दुआ, रहमल्लाहु मरअन। पांचवें इमाम ने कहा अल्लाह रहम करे उस बंदे पर जो हमारे दो चाहने वालों को एक कर दे। सुसर दामाद थे। इस मजलिस में तो नहीं, मुझे कुछ नहीं पता, वल्ला मस्जिद है, मैं वाकया सुना रहा हूँ, कहीं चिपकती है मैं जिम्मे। सुसर दामाद थे, पैसे पे तो किसी से झगड़ा हो सकता है। तो वो 4,000 का मैटर फंसा था और सुसर दामाद एक दूसरे से 10 गरीबा थे। एक सहाबी छठे इमाम का उधर से गुजर हुआ, क्या बात है यार, क्या बात है, तुम लोग रिश्तेदार हो के। कहने साहब 4,000 बाकी दे नहीं रहा है मुझको बेवकूफ़ बनाकर। कहने साहब झूठ बोल रहे हैं, बादशाह बताओ एक पैसा नहीं है इनका। वो साहबी समझ गया, उसने कहा ठीक है आइए आप मेरे घर। घर लाए, कहने हाँ चाचा आप बताइए। कह 4,000 बाकी है नहीं दे रहा है, आप क्या फरमाते। कहा गलत कह रहे हैं, मैं दे चुका। अच्छा यानी अगर आपको 4,000 मिल जाए तब तो आपको इनसे कोई टेंशन नहीं करना। गए ले आया, कहा ये पैसा पकड़िए आप, आपको तो नहीं देना पड़ा ना, आप कोई टेंशन तो करना। कह मिलिए दोनों भाई गले, सुसर दामाद चलने लगे। कर रुक जाइए, मेरी कौन सी रिश्तेदारी आपसे है, आज कागज़ के 4,000 कोई नहीं देगा, वो चांदी के सिक्के क्यों दे रहा हूँ मैं। क्योंकि हाँ साहब बात तो सही है। कहा जानते हो ये पैसा मेरा नहीं था, बस मजलिस तबाह हो गई, ये पैसा मेरा नहीं था। कहा फिर, कहा ये इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की अमानत मेरे पास है, मौला का पैसा रहता है मेरे पास और मेरे इमाम ने मुझको इजाज़त दी है कि अगर हमारे शियों में इख्तलाफ़ हो जाए तो मेरा पैसा खर्च हो जाए, कर दो मगर इनको मुत्तहिद करो। बस तमाम, मुहर्रम आ रहा है, बताइए। अगर हमारे अंदर ये जज्बा इत्तेहाद नहीं है, है कोई फ़ायदा हमारी मजलिसों से, है कोई 50,000 की शीरमालें बांटने से। आइए मैं आपके लिए दुआ करता हूँ, आप इस गुनहगार के लिए दुआ कीजिए। खुदा बेहक हुसैन, मुहर्रम आ रहा या अल्लाह, इन मोमिनीन को हर ग्रुप से हर पार्टी से ऊपर उठ के इमाम का गम मनाने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हम जैसे लोग जो मजलिसें पढ़ेंगे, अल्लाह हमको भी माल व दौलत से लिफाफों से ऊपर उठ के हुसैन की मजलिस पढ़ने की तौफीक अता फरमा। खुदा हम सब के अंदर जिक्र हुसैन में खुलूस नीयत इनायत फरमा। इमाम हुसैन को अच्छा लग रहा था, हैं 18 साल के जवान बेटे के सीने से बर्छी का पल निकालना, हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अच्छा लग रहा था 32 साल का भाई मार दिया जाए। इमाम हुसैन को अच्छा लग रहा था घर की औरतें बेमकनो चादर फिराई जाए। सुनाए आपको
तमाम की गैरत सुनेंगे आ। जब इमाम हुसैन सलामुल्लाह अलैह घोड़े से गिर पड़े तो कुछ देर तक हजरत की कैफियत ये थी ज़मीन पर आने के बाद कि ये यजीदी समझ नहीं पा रहे थे जिंदा हैं कि नहीं हैं, ये कैफियत थी। लेकिन हैबत ऐसी थी मौला की कि किसी की हिम्मत आगे बढ़ने की नहीं पड़ रही थी कि सर जुदा कर दे। तब तक एक सिपाही कहता मैं बता सकता हूँ जिंदा हैं कि नहीं हैं। कहा कैसे? कहा भी बताता हूँ। आया इमाम के पास खड़ा हुआ, रुख किया जो है वो खैमों का, आयो चिल्लाया अरे तुम लोग उधर खैमों की तरफ कहाँ जा रहे हो? हवा में वो इमाम जिसकी कैफियत ये थी, रिवायत कहती है इमाम हुसैन कोहनियों से टेक के कोहनियों से टेक के मेरा मौला उठने लगा। फरमाते हैं तुम्हारी जंग मुझसे मेरे बच्चों ने क्या किया? और इमाम को पता था ये सब होगा, पता था करबला से कूफे, कूफे से शाम लोग ले। इतना गैरतदार आदमी है कैसे सब कबूल कर लिया? कैसे? खुद फरमाते हैं उनको शौक थोड़ी था, उनका एक जवाब है इन्नी खरजतु लितलबिल इस्लाह फी उम्मत जद्दी, तुमको ठीक करने के लिए तुम्हारे सुधरने के लिए। अब अगर हम सब करें और ये चीज़ें जो अहले बैत चाहते हैं वो हमारे अंदर ना हो तो हमने इमाम का मकसद पूरा किया। अल्लाहु अकबर। बस निकले हैं खैमे से, आवाज आई है एक सहाबी की, नाम है उनका मुस्लिम इब्ने औसजा। हाँ, करीब कैसे कैसे लोगों ने जान दी है हमारी खातिर ना। हबीब साथ में है, मुस्लिम के पास आके खड़े हुए, अभी जान बाकी है। हबीब ने कहा मुस्लिम जहाँ जा रहे हो पीछे पीछे मैं भी आ रहा हूँ, अगर पता होता कि कुछ जिंदा रहूँगा तो तुमसे कहता कि वसीयत करो, लेकिन क्या कहूँ मैं भी तो पीछे पीछे आ रहा हूँ। बड़ी मुश्किल से रिवायत कहती है हाथ उठाया मुस्लिम ने, इमाम की तरफ इशारा किया और मुश्किल से इतना जुमला निकल पाया उसी का बेहाला वसीयत है मगर इनके लिए है, इमाम की तरफ इशारा। इतने में खैमे का पर्दा उठा, बच्चा निकला, इतना कमसिन बच्चा था तो कमर में जो तलवार थी ज़मीन पे निशान बना। इमाम तड़प गए, ये कौन है? बुलाओ इसको। लाया गया पकड़ के, किसके फर्जंद हो तुम? हमारे उस्ताद कहते थे सीधे सीधे अगर बच्चा कह देता मैं मुस्लिम का बेटा हूँ शायद इमाम को उतनी तकलीफ ना होती जितना बच्चे के जवाब के अंदाज से। तुम किसके फर्जंद हो? कहते गौर से उसने बाप के जनाजे को देखा, सर उठाया इमाम की तरफ, कहता आका जिस मर्द मुजाहिद का ये जनाजा है मैं उसी का बेटा हूँ। इमाम तड़प गए, अब ये वक्त आ गया, वापस जाओ बेटा, तेरी माँ के लिए तेरे बाप का गम काफी है। सर उठाया कहता जी, और ये पगड़ी अम्मई ने तो बांधी है, ये कमर में तलवार अम्मई ने तो लगाई है, ये सजा संवार के हमको मख्तल में अम्मई ने तो भेजा है। इधर बेटा जवाब दे रहा था, बस एक खैमा से माँ की आवाज आई आका मुस्लिम ने अपनी कुर्बानी दी है, ये मेरा हदिया है। اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربنا صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحشرنا معهم پروردگار اس سورہ حمد و توحید و صلوات اور اس مجلس عزا کا ثواب مرحوم ظفر احمد ابن مظفر حسین مرحوم کی روح تک پہنچا دے ان کے گناہوں کو بخش دے جوار معصومین میں جگہ کرامت فرما وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین